आज का जो क्लास है, क्लास 12th हमारा, और सब्जेक्ट जो जियोलॉजी है। टॉपिक जो हमारा आज का है, मॉर्फोलॉजी ऑफ शेल लैमेलिब्रेचल, और द नेक्स्ट नेम इज फॉर दिस लैमेलिब्रेचल शेल इज प्लेसिपोडा, और वी कैन आल्सो नेम इट एज बाइवाल्विया शेल। द फाइलम ऑफ this lamellibranch belongs to the mollusca group, whereas the class is lamellibranch. As you see in the figures A, B and C, when we see the morphology of this shell lamellibranch refers to animals in which the gills are leaf like. Lamellae means leaf and branches means gills. This shell of Lamellibrancha is generally composed of calcareous material. It is a bivalvia shell, or we can say also equivalve in equilateral shell. It is biconvex, biconcave, planoconvex or planoconcave shell. The two valves of this shell of Lamellibrancha are termed as left valve and the right valve. This B figure shows that the two valves are closed at this time. In this figure, both the valves are closed together. So, the two valves are the left valve and the right valve. Each valve of the shell of this Lamellibrancha possesses a distinct, each valve possesses distinct peak. This valve and this valve, each possesses a distinct peak, or we can say ambu. Beak or ambu. So, sometimes in front of ambones there is an oval shaped depression known as lineule. In front of ambones there is an oval shaped depression known as a lineule. So, and the behind the ambones, so it is in front of ambones. Well, these are the ambones too, and in the back side of these ambones there is a somewhat similar to this lineule, but somewhat similar but large depression, which is similar to this lineule but large depression. Lineule is in front of ambu, but this large, similar to lineule depression is behind these ambones, which is known as escarcheon. So, the two valves of this Lamellibrancha shell, left and right valve, which are connected together, these are connected together by a line. That line is known as hinge line. When we see this shell of Lamellibrancha has anterior side, this, and this is the posterior side, where this denotes the ambu. So these are the two valves, left valve and right valve, which are opened, but here this figure shows both the two valves are closed together, whereas this is the anterior side and this is the posterior side of one valve, and this is the second valve, which shows the dorsal margin and the ventral margin, whereas this is the ambu here, this is the hinge line. These are the adductors, interior adductor and posterior adductor. This is palial line, this is palial sinus. So this is the hinge area, the area between the ambu
and the hinge line known as hinge area. So in this class we will try to understand some points, morphological features जिसमें हम शेल लेवरी ब्रांचा में ये चीज जानने की कोशिश करेंगे कि ये ऐसा एनिमल है जो रेफर करता है कि इसके जो गिल्स है जस्ट लाइक वो लीफ की तरह है, और जो इसके लेमिलिन जिसको हम कहते हैं वो जस्ट लेमिली हॉप पार्ट, जो लेमिली ब्रांचा का पार्ट लेमिली है उसका मतलब लीफ है, और जो ब्रांचेस का मतलब है गिल्स। ये शेल जो है ये कंप्लीटली कैल्केरियस मटेरियल कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है, जो इस एनिमल के ऊपर एक प्रोटेक्शन कवर की तरह होता है, प्रोटेक्टिव कवर जो बना हुआ है इसको। ये शेल हमारा जो लेमिली ब्रांचा का है ये बाईवाल्व है, यानी दो वाल्व है इसमें, दोनों वाल्व इक्वल टाइप ऑफ वाल्व्स है, लेकिन इसका जो क्रॉस सेक्शन सिमेट्रिकल सेक्शन जब हम सिमेट्री जब देखेंगे तो उसके लिहाज से ये एक इनइक्विलेटरल शेल है। दोनों इसमें जो पार्ट्स है दो वाल्व्स बाइक का कनकेव पार्ट भी है कन्वेक्स पार्ट भी है, एक शेल के एक वाल्व में दूसरा वाल्व जो है उसमें भी कनकेव और कन्वेक्स, दैट मींस बाइक कनकेव बोथ हैव कन्वेक्स पार्ट्स एंड बोथ हैव कनकेव पार्ट्स। प्लेनो कन्वेक्स एक साइड में फ्लैट एरिया भी है, जो जब शेल की बात करेंगे एक्सटीरियर पोर्शन की तो फ्लैट एरिया है, मीन्स प्लेनो कनकेव और प्लेनो फ्लैट सरफेसेस भी है इसमें। टू वाल्व्स जो शेल के है जिनको हम कहेंगे ये लेफ्ट वाल्व है और इसको हम राइट वाल्व के नाम से जाने जाते हैं। शेल के दोनों साइड्स पे अम्बोन्स है जिस जहां से ये एनिमल फूड लेता है उनको अम्बोन्स कहते हैं, और दोनों शेल में प्रोमिनेंट थिंग्स है ये चीज कि अम्बो दोनों शेल्स में दिखाई दे रहा है। इसी तरह से इन फ्रंट ऑफ अम्बोन्स के सामने एक पार्ट है ओवल शेप्ड, एक डिप्रेशन है जस्ट लाइक एन ओवल, उसका नाम है लिन्यूल। और अगर हम बात करेंगे बैक साइड में अम्बो के बैक साइड में सेम टाइप की डिप्रेशन है, बट ओनली द डिफरेंस इज दिस डिप्रेशन इज लार्ज एज कंपेयर टू लेन्यूल, जो अम्बो ये लेन्यूल अम्बो के सामने है नंबर एक डिफरेंस, और दूसरी डिफरेंस ये अम्बोज के फ्रंट में है। लेकिन फर्क यही है ये जो एस्कर्चियन है ये इसके पीछे है लेकिन सिमिलर है इसका, और दूसरी बात है कि इसकी जो लार्जनेस है वो इससे बड़ी है, इनका इन अदर वर्ड्स वी कैन से इसका जो साइज है वो लेन्यूल से बड़ा है, उसको हम एस्कर्चियन कहते हैं। सो जब हम बात करेंगे ये जो वाल्व्स जी कनेक्टिविटी के बारे में, जब जो ये दोनों वाल्व्स है ये किस तरह से एक दूसरे के साथ चिपके रहते हैं, किस तरह से फिक्स रहते हैं बंद रहते हैं, उसके लिए दोनों वाल्व्स पे एक लाइन होती है जो दोनों वाल्व्स को कनेक्ट कर देती है, उसको हम हिंज लाइन कहते हैं, और उसी हिंज लाइन पे इस लैमिली ब्रांचा शेल के टीथ होते हैं। उन टीथ की वजह से यहाँ टीथ के जो नोकेले टीथ्स होते हैं उन टीथ के कॉरस्पॉन्डिंग वाल्व में, जो दूसरा वाल्व होता है उसमें कॉरस्पॉन्डिंग साकेट्स होते हैं छोटे छोटे सुराख जैसे उसी आकार के बराबर, और यही टीथ उसमें बंद हो जाते हैं जिसकी वजह से ये दोनों वाल्व कनेक्टेड या बंद रहते हैं। सो कुछ फीचर्स हमने मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स इस लैमिली ब्रांचा के आज इस हम इस क्लास में हमने पढ़े हैं, इसमें बाज़ाब्ता तौर ये जो फिगर्स हैं इनसे हम अच्छी तरह इसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं। आई विल ट्राई टू कंप्लीट दिस टॉपिक ऑफ लैमिली ब्रांचा इन द नेक्स्ट क्लास बिकॉज सम ऑफ द फीचर्स आर लेफ्ट हियर, सो वी विल ट्राई टू अंडरस्टैंड all the parts of this lamellar branch in the next class. Some we have discussed and some we will discuss in the next class. We will continue this class for the next time.